हेलो एवरीवन, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप मैसेज आने पर आवाज़ नहीं आ रहा, तो फिर आप कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करोगे, वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपका भी फ़ोन में जो है ना व्हाट्सएप के मैसेजेस आ रहे हैं, लेकिन उनका आवाज़ ही नहीं आ रहा, आपको पता ही नहीं चल रहा, तो आज के इस वीडियो में आपको सिंपली 3 ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन्हें करने के बाद डेफिनेटली आपका ये जो प्रॉब्लम है, ये ठीक हो जाएगा और आपका जो व्हाट्सएप मैसेजेस है उनका साउंड बजने लगेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अभी मैं आपको बताता हूँ सबसे पहली सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम ठीक हो सकता है, लेकिन उससे पहले देखो, आज के इस वीडियो में मैं आपको जो तीनों सेटिंग बताने वाला हूँ ना, वो तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, इन तीनों सेटिंग को ध्यान से एक बार देख लेना और उसके बाद में ही आपको यहाँ पर इन सेटिंग को इंप्लीमेंट करना है। ओके, अब मैं आपको दे दूँ फर्स्ट सेटिंग क्या है। देखो, इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन का जो व्हाट्सएप का ऐप होता है ना, उसे ओपन कर देना है। अब जैसे अब आपके फ़ोन की व्हाट्सएप के ऐप को ओपन करोगे, तो अभी आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी आपको आपके व्हाट्सएप की सेटिंग्स को ओपन करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, उसके लिए आपको यहाँ पर ये जो 3 डॉट्स का ऑप्शन है ना, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे 3 डॉट्स वाले ऑप्शन पे, तो अभी आपको यहाँ पर जो है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पर सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करते हो, तो आपको इतने सारे और ऑप्शंस दिखाई देने लगेंगे। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जो कि होगा नोटिफिकेशंस का। तो ये देखो, कुछ इस तरीके का ऑप्शन होगा, आपको इस नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन पे, तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी एक बार आपको ये जो सारी नोटिफिकेशन की सेटिंग है ना, उसे रीसेट कर देना होगा। तो उसके लिए आपको ये 3 डॉट पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर रीसेट पे क्लिक कर देना है। इससे आपकी जो नोटिफिकेशन की सेटिंग है, अगर बिगड़ गई होगी तो वो ठीक हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ हमारी सेकंड सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो अभी हमारी जो सेकंड सेटिंग है वो क्या है, उसके लिए आपको आपके फ़ोन में जो सेटिंग्स का ऑप्शन होता है ना, ऐप होता है, आपको उसे ओपन कर देना है। जैसे आप सेटिंग ऐप को ओपन करोगे, तो अभी आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देंगे। तो अब दोस्तों अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सिंपली कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है और जैसे आप स्क्रॉल करोगे, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन को ढूंढ लेना होगा जिसका नेम होगा नोटिफिकेशंस। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, नोटिफिकेशन लिखा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे नोटिफिकेशंस वाली सेटिंग पे, तो अब आपको और भी इतने सारे ऑप्शंस जो है वो दिखाई देने लगेंगे। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नेम होगा ऐप नोटिफिकेशंस का। तो आपको क्या करना है, ये जो ऐप नोटिफिकेशंस है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे ऐप नोटिफिकेशंस पे, तो अभी आपको यहाँ पर सारे ऐप्स दिखाई देंगे आपके फ़ोन के। तो इनमें से आपको क्या करना है, इनमें से अभी हमारा जो व्हाट्सएप का ऐप है उसकी नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आ रहा, तो इसीलिए हमें व्हाट्सएप को ढूंढ लेना है। तो उसके लिए आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो व्हाट्सएप। अब जैसे आप सर्च करोगे व्हाट्सएप को, तो यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट वाला ही ऐप आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे व्हाट्सएप पे, तो अभी आप देख सकते हो कि अभी आपको सारी की सारी नोटिफिकेशन की सेटिंग दिखाई दे रही होगी। तो देखो, अभी अगर इनमें से ये वाला जो ऑप्शन है ना, अलो प्लेइंग साउंड, ये ऑफ होगा या फिर अलो वाइब्रेशन, ये ऑफ होगा, तो फिर आपके व्हाट्सएप के जो भी मैसेजेस होंगे उनका साउंड नहीं आएगा और ना ही वाइब्रेट होगा। तो आपको यहाँ पर इन दोनों को ऑन कर देना है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपका ये शो नोटिफिकेशन है यही ऑफ है, तो आपको इन्हें ऑन कर देना है। अब ये सभी ऑन करने के बाद हमारी सेकंड सेटिंग कंप्लीट हो जाती है। अभी मैं आपको बता दूं हमारी थर्ड सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो अभी हमारी जो थर्ड सेटिंग है वो क्या है, देखो उसके लिए आपको आपके फ़ोन में जो सेटिंग्स का ऐप होता है उसे ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी आपको यहाँ पर ये ऑप्शंस दिखाई देंगे रिंगटोन के, अलार्म के और मीडिया के। तो आपको क्या करना है, आपको एक बार देख लेना है कि क्या ये तीनों वॉल्यूम फुल है या फिर नहीं, क्योंकि हो सकता है कि ये नोटिफिकेशंस तो ऑन हो लेकिन वॉल्यूम ही लो हो, तो इसी वजह से आपको आवाज़ ना आ रहा हो। तो आपको क्या करना है, जो रिंगटोन के और ये सारे हैं ना, इन तीनों वॉल्यूम को एकदम फुल कर देना है। इससे अभी डेफिनेटली आपका जो व्हाट्सएप नोटिफिकेशंस की प्रॉब्लम है ना, वो ठीक हो जाएगी और अब साउंड भी आने लगेगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू सो